हे गाइस, वेलकम टू मिनी ब्लॉग। गाइस, रात में बारिश आई है और ये पीछे पूरा गीला है, इसलिए अंदर खाना खिला रहा हूँ मिट्टू लोग को, अगर देख सकते हैं आप। और गाइस, इनके बहुत बड़े बड़े पंख हो गए हैं, तो कमेंट में बताओ गाइस कि इनके पंख अभी काटूँ कि नहीं काटूँ। और वीडियो अच्छी लग रही होगी तो लाइक करें गाइस और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।